हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं यहाँ पे आपके साथ एक नए वीडियो के साथ हूँ, जो कि मेरे पास थोड़े बहुत परफ्यूम्स के कलेक्शंस थे। तो मैं आपको आज वन बाय वन यहाँ पे अनबॉक्सिंग करके बताती हूँ कि उसकी फ्रेग्रेंस कैसी है और ये परफ्यूम्स कितने का आता है करके। तो सारे के सारे ऑलमोस्ट ज़ारा के कलेक्शंस है, तो मैं अभी वन बाय वन अनबॉक्सिंग करती हूँ। तो फर्स्ट वन यहाँ पे रूबी सिरप कुछ है, आप देख सकते हो यहाँ पे क्लियरली। तो इसका प्राइस आता है कुछ 1550 रुपीज़ का है। तो इस तरह से कुछ इसका पैकेजिंग है और ये अंदर से कुछ इस तरह से है। सो क्यूट सी रेड कलर की बॉटल है, जो कि दिखने में बहुत ज़्यादा प्रिटी है। आप देख सकते हो यहाँ पे। तो इसका फ्रेग्रेंस भी कुछ आई डोंट नो, कुछ इस तरह से टेस्ट करते हैं। बट मुझे उतना पता नहीं है। तो मुझे ये वाली जो टेस्ट करने की तरीका है मुझे अच्छी लगती है। वाह, सुपर, बहुत ज़्यादा माइल्ड सी फ्रेग्रेंस है इसकी। जो 1500 में आती है गाइस, ज़ारा की है, ब्रांडेड भी लगती है, अच्छी भी लगती है। तो एक बार ट्राई कर लेना ये वाला भी। तो उसके बाद यहाँ पे सेम ज़ारा से और एक बॉक्स है, जो भी ओरिएंटल का कुछ है। इसका नाम ओरिएंटल है। सेम प्राइसिंग का अगर बात करते हैं तो उसका भी 1550 कुछ है। आप देख लेना आपको अगर खरीदनी हो तो सेम सिमिलर सी पैकेजिंग है गाइस। इसका ऑलरेडी मैं एक यूज़ कर चुकी हूँ, मेरे पास है, मैंने ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ। बहुत ही ज़्यादा अच्छी फ्रेगरेंस है इसकी, मुझे तो बहुत मेरा फेवरेट है। मैं ऑलरेडी यूज़ भी कर चुकी हूँ। बहुत ही अच्छी माइल्ड सी फ्रेगरेंस है इसका। तो सिमिलरली सेम लाइक सारा सब कुछ मिक्स होके मैं इधर से ब्लास्ट हो जाने वाली हूँ। सर दर्द ना शुरू हो जाए ये सब कुछ एक करके। वाह गाइस, ये तो मेरा फेवरेट है। तो इसके बाद ये आता है वायलेट ब्लूसम। अब देख सकते हैं यहाँ के पैकेजिंग भी बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहा है गाइस। तो इसका प्राइसिंग भी अगेन सेम प्राइसिंग है। इसका 1550 का आता है, ये ज़ारा का ही है। तो अगेन इसका बॉक्सिंग भी सिमिलर सा ही है। मैं ऑलरेडी इसको यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छी है गाइस, एकदम माइल्ड सा है। आप अगर ऑफिस गोइंग हो या फिर कुछ हो तो ये वाली परफ्यूम अपने फेवरेट लिस्ट में ऐड कर सकते हो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्यारी सी है। तो अगेन मुझे तो इसका भी सारा मिक्स हो चुका है। वाह गाइस, इतना माइल्ड सा फ्रेग्रेंस है, मैं क्या ही बताऊँ आपको। मैं तो आई एम इन लव विद दिस कलेक्शन, ये मेरी फेवरेट है। तो ऑलरेडी यही यूज़ कर रही हूँ। तो उसके बाद आता है फैशनेबल लंदन। लंदन तो जाने से रही, तो एटलीस्ट उनका परफ्यूम्स तो यूज़ कर लेते हैं। ज़ारा का ही कलेक्शन है गाइस, ये सारे के सारे ज़ारा का ही है। तो इसका भी पैकेजिंग प्रिटी सा पैकेजिंग है इसका, कुछ इस तरह से है, देख सकते हो गाइस। कितना प्यारा लग रहा है। कुछ इस तरह से इसका पैकेजिंग ओपन होता है। तो अगेन सेम वे में ट्राई करते हैं। वाह, बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, दिखने में भी क्यूट सा है। आप देख सकते हो यहाँ पे प्राइसिंग का, अगर इसका प्राइसिंग का है इसकी बॉक्स। ओके, तो इसका प्राइस आता है, हाँ, 2950 का है ये। बहुत ही अच्छी है। तो उसके बाद आता है दिस वन, लाइटली ब्लूम। गाइस, ये सब कलेक्शन मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ तो सोचा मैं एक वीडियो ही बना लेती हूँ आप सब के लिए। तो इसका पैकेजिंग भी बहुत अच्छा है गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे। अंदर भी बहुत अच्छी सी है। तो सी अगेन गाइस, ये भी ज़ारा का ही परफ्यूम है, दिखने में बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहा है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसको भी ऐसे ही ट्राई करते हैं। डर लग रहा है गाइस, कहीं हाथ से फिसल जाए तो सारा पैसा बर्बाद हो जाएगा। जैसे पता नहीं चलता है, तो अगेन गो विथ दिस।
ऑसम। सारे के सारे माइल्ड फ्रेग्रेंस हैं। प्राइसिंग का भी अगर इसका बात करते तो गाइस प्राइस यहाँ पे लिखा हुआ है 1950 रुपीज़। तो अगेन वन मोर है मेरे पास, ये मैंने नायका से ख़रीदा था। ये मेरी बहुत फेवरेट वाली थी, पहले मैं इसको यूज़ किया करती थी, उसके बाद बीच में मेरे पास ये ख़त्म हो गया था, तो मैंने कहीं तो किसी के पास दोबारा ये कलेक्शन देखा तो मुझे लगा कि ख़रीदना चाहिए, क्योंकि ये मैंने पहले खरीदा। पैकेजिंग देख सकते हो इसका कितना प्यारा सा है, कुछ इस तरह से। तो इसको भी ओपन करती हूँ मैं। लीव्स का है, एलिजाबेथ का है ये। इसका बॉक्सिंग भी कुछ देख सकते हो आप, प्रिटी सा है। इसके अंदर ही स्प्रे करती हूँ मैं। मुझे समझ में नहीं आता है ऐसे ऐसे करके, मुझे परफ्यूम्स तो कुछ ऐसे स्प्रे करना पसंद है। बहुत ही अच्छी है गाइस, देख सकते हो यहाँ पे सारे के सारे हैं यहाँ पे। तो गाइस इन सब में से आपकी, हाँ अब मैंने इसका रेट नहीं बताया आपको। तो गाइस शायद इसका कुछ रेट 3000 रुपीज़ कुछ होगा, पता नहीं एग्जैक्ट में। आपको अगर किसी को लिंक चाहिए होगा तो मेंशन कर दूंगी, आप चेकआउट कर लेना। तो सारे के सारे के परफ्यूम्स यहाँ पे हैं मेरे पास, आप देख सकते हो। सारे मेरे हाथ में आ नहीं रहे हैं, गिर ना जाए डर लग रहा है। ये सब देख सकते हो गाइस। और एक है जो सारे परफ्यूम्स हैं जो कि मैं डेली यूज़ करती हूँ इन सबको। बहुत ही अच्छी कलेक्शंस है गाइस, आप एक बार देख सकते हो। किसी भी परफ्यूम्स को अगर आपको लिंक विंक चाहिए होगा तो आप मुझे नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँ।